नमस्कार दोस्तों, मेरे वीडियो में आपको फिर से स्वागत है। मैं आज बताने जा रहा हूँ सर्दी खांसी बुखार के सिरप के बारे में। सर्दी खांसी तो आप जानते ही होंगे दोस्तों कि ये तो आजकल आम बीमारी हो चुकी है। सर्दी खांसी बुखार आजकल सीज़न चेंज भी होता है, उसे भी पकड़ने लगती है। तो मैं आपको बताऊँगा कि इसके ये सिरप को लेने के ये सिरप होता है ऐसा है बच्चों को दिया जाता है जो टैबलेट नहीं ले सकते हैं उसी के लिए ये अधिकतर उपयोग होता है। इसमें आपका मिला होता है सेट्राजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड, पेनिडेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड एंड पैरासीटामोल सस्पेंशन। तो दोस्तों आइए देखते हैं कितने कितने mg के मिले हुए रहते हैं। सेट्राजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड 1 mg मिला हुआ रहता है। फेनिडेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg मिला हुआ रहता है। पैरासीटामोल 125 mg मिला होता है। अधिकतर ये बुखार में भी काम होता है क्योंकि अधिकतर सीजन वगैरह मौसम वगैरह चेंज होता है तो उसको बुखार ज़्यादा होती है दोस्तों। सेट्राजिन होती है जो सर्दी वगैरह थोड़ा सा हल्का सा जुकाम वगैरह इन्फेक्शन वगैरह वो ठीक करती है। अब फेनिडेप्रिन हाइड्रोक्लोराइड एक खांसी का काम करता है दोस्तों, ये खांसी को भी अच्छे से अच्छे ठीक कर देता है। पैरासीटामोल तो आप जानते ही होंगे, पैरासीटामोल ये बुखार का काम करता है, उसे उतारने का मदद करता है। ये आपकी एल्बर्जन कोल्ड सस्पेंशन मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। इसे मैन्युफैक्चर करते हैं अल्वा डेविड कंपनी प्राइवेट लिमिटेड ने। इसका MRP दोस्तों आपको मार्केट में मिल जाएगा 62 रुपया 20 पैसा। इसे जब भी यूज करें दोस्तों, सेक वेल बिफोर यूज। इसे रोज़ सुबह शाम बच्चे को, अगर छोटे बच्चे हैं उसका आधा ठेपी करके सुबह शाम पिया जाए, और थोड़ा सा एडल्ट 11, 12, 10 साल के ऊपर का दोस्तों तो एक ठेपी सुबह शाम पिलाएं। ऐसे ही दोस्तों वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को हो सके तो जितना लाइक कर दें और जितना दुम दमा के शेयर कर दें दोस्तों कि ये सब सारे जानकारी दूसरे तक भी पहुंच सके, उन्हें भी फ़ायदा मिल सके। इसलिए दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही। थैंक यू दोस्तों।